किसी के साथ खेलता हूँ। हेलो भाई, हेलो। हेलो भाई। भाई क्या आप गरीब हो? नहीं भाई, क्यों? भाई मैं बहुत गरीब हूँ भाई। भाई मुझे डीजे आलोक दे दो भाई। भाई मुझसे मत मांगो भाई, प्लीज यार। क्यों भाई, क्या हुआ? भाई सच बताऊँ ना, मैं भी गरीब था और अब फ्री फायर खेलता हूँ और अब मैं भिखारी हूँ।